तुर्की की लॉट में हमारे पास कॉफी एक्सप्रेसियो मशीन आया है, नोवल कंपनी का है और ये इटालियन ब्रांड है। इसमें आपको बड़ा टच डिस्प्ले मिल जाएगा। फर्स्ट टाइम इसमें आप कूल एस्प्रेसियो, अमेरिकानो, डबल एस्प्रेसियो, एस्प्रेसियो और स्टीम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ये 9 in 1 है। इसमें आप 9 किस्म की कॉफी बना सकते हो। तो कॉपीचिनो, माचो, आइस माचे, इसी तरह कॉफी लेटे, इस तरह की मुख्तलिफ कॉफी आप इसमें बना सकते हो। बहुत ही प्रोफेशनल कॉफी मेकर है, इटालियन ब्रांड है, नोवल कंपनी का है। यानी यहाँ से इसकी ऑन ऑफ होती है। फुल बड़ा इसका डिस्प्ले है। यहाँ पे आप कूल एस्प्रेसो बना सकते हो, अमेरिकानो बना सकते हो। यहाँ पे जो है एस्प्रेसो, डबल एस्प्रेसो और स्टीम का ऑप्शन आपको मिलता है। क्वालिटी इसकी बहुत ज़बरदस्त है। लिमिटेड स्टॉक में, जिसको भी चाहिए अभी ऑर्डर प्लेस करो और अपनी भी फ्री होम डिलीवरी में जाओ।